तुलसी में यूजेनॉल और असुलिक एसिड होता है, जो वायरस और बैक्टीरिया से लड़ता है। रोज सुबह 5-6 तुलसी के पत्ते चबाइए या फिर तुलसी की चाय बना के पिएं। 1.5 कप पानी में ताज़ी तुलसी के पत्ते डालकर 10 मिनट तक उबालें। छानकर गुनगुना पिएं। ये ना सिर्फ खांसी को शांत करती है, बल्कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाती है। तुलसी वात और कफ दोनों को संतुलित करती है। अदरक, ये प्रकृति का एक अनमोल उपहार है। इसमें